कामयाबी कोई मंजिल नहीं, एक राह है, चलती रहती है। मेरा मानना है सक्सेस इज अबाउट फाइंडिंग अपॉर्चुनिटीज आउटसाइड द बॉक्स। कामयाबी का मतलब है अपने अंदर झांकना, अपनी कमियों को पहचान के उन पे काम करना और अपनी ताकतों को दुनिया के सामने रखना, अपने आप से रूबरू होना। कामयाबी का मतलब है टीम वर्क, लोगों को साथ में लेकर चलना बहुत ही ज्यादा जरूरी होता है। लेकिन जब आप कामयाबी की राह पे चलते हैं ना, ऐसा भी वक्त आता है जब आप गिर जाते हो, आप टूट जाते हो और आपको लगता है सुहानी ये सब बातें ना बोलने